चुप। सोरा मेरा मेकअप खराब कर दिया है। सॉरी। पता नहीं लगता कुछ। ठीक थी आ गई। चुप। क्या है? निक क्या है? निक कौन याद कर रहा है आपको? तू ही बता दे कौन याद कर रहा है मुझे। मुझे क्या पता होगा? आपको ही पता होगा कौन याद कर रहा है। आजकल बड़ा फोन पे रहते हो, कौन याद कर रहा है? मुझे अगर पता होता तो मैं खुद ही नहीं बात कर लेता उस बंदे से जो मुझे याद कर रहा है। बेवकूफ लड़की, समझती नहीं है यार। कौन याद कर रहा है? कौन याद कर रहा है? कौन याद कर रहा है? बताओ।